दिस पेशेंट ऑफ एलर्जिक राइनाइटिस, ये पेशेंट एलर्जिक राइनाइटिस की है जिनको पहले हर समय खांसी रहती थी। खांसी, छींकना, नाक बहना, आंखों से पानी भी आता था। हाँ। पढ़ाई करते समय दिक्कत होती थी, क्योंकि ये जो है पेशेंट जो है ये 20 ईयर की है और ये स्टूडेंट है, तो इनको एग्जाम्स में पढ़ने में दिक्कत होती थी बहुत, है ना जी। उसके बाद इनका इलाज शुरू किया गया। मेडिसिन जो थी इनकी फर्स्ट ऑफ ऑल ब्राइनिया 30 थी और वही मेडिसिन अभी तक कंटिन्यू थी। उसके बाद रिलीफ कितना है अब तो सही है काफ़ी, अब कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब से मेडिसिन चल रही है तब से बिल्कुल ठीक है, कम्प्लीटली ठीक है। अब ये क्योर्ड है। अब इनका ये ट्रीटमेंट जो है मैं 1 मंथ रखूंगी ऑब्जर्वेशन पे, उसके बाद इनका ट्रीटमेंट कम्प्लीटली जो है स्टॉप कर दिया जाएगा। ठीक है आपका, जी। फिर बंद कर दिया जाएगा। थैंक यू।